दोस्तों, ये गाय और उसका बेटा मुन्ना बहुत मेहनती है। हल लेकर खेत जोतता है और उसमें बहुत सारा खजूर का पेड़ लगाती है और फिर मुन्ना और उसकी माँ खजूर का पेड़ में पानी डालती है। धीरे धीरे खजूर का पेड़ बड़ा होता चला जाता है, लेकिन एक दिन बहुत सारा हरामी बंदर खेत में आ जाता है और खजूर तोड़कर बर्बाद करने लगता है। ये सब देखकर गाय और उसका बेटा मुन्ना बहुत उदास हो जाता है और मुन्ना पुलिस स्टेशन कॉल करके पुलिस बुलाता है। पुलिस आती है और मुन्ना पुलिस को रोते हुए सारी बात बताती है। पुलिस मुन्ना का बात मान लेते हैं और सभी बंदर को हथकड़ी पहनाकर जेल ले जाते हैं। ये क्या, आपने इस मेहनती मुन्ना और उसकी माँ के लिए अभी तक एक लायक नहीं किया।